डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक ड्रग कंटेंट है जो काफी सारी कफ सिरप्स के अंदर पाया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फन क्या है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक खांसी रोकने वाली कफ सप्रेसेंट दवाई है। यह हमारे शरीर के मस्तिष्क में उस हिस्से पर काम करती है जो खांसी को नियंत्रित करता है। इसका इस्तेमाल सूखी या नॉन प्रोडक्टिव कफ के अंदर किया जाता है, यानी कि जब खांसी के साथ बलगम न निकले तो ऐसी खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फन का यूज किया जाता है। ये दवा कई तरह के कफ सिरप्स के अंदर मिलती है। इनके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फन के अलावा कुछ एंटीहिस्टामिन्स या डीकंजेस्टेंट्स भी हो सकते हैं।